है लाड लो, तुमने पूरा बचपन मजनू भाई को उस पेंटिंग पे हंसे थे हैं, पर तुम्हें ये बात नहीं पता कि यार मजनू भाई ने ऐसे खामा नहीं बनाई थी, हमें देखकर ये पेंटिंग बनाई थी। बकायदा हमसे पूछने आए थे कि आपकी पेंटिंग बना ले, हमने हाँ करा तो भाई ने बनाई थी, और तुमने हंसे जा रहे कि ये क्या पेंटिंग बना दी। लाड लो, अब जाके माफी मांगो मन्नू भाई को, ये वीडियो दिखाओ, बोले हमसे गलती हो गई, हमने आपका मजाक उड़ाया, अब जाके माफी मांगो। मेरी जान।